दोनों की जिम्मेदारी बराबर होती है। बच्चे को दूध पिलाना और उनकी देख रेख करना मादा पिता दोनों का काम होता है। कबूतर एक ऐसी प्रजाति है जिसमें नर और मादा दोनों अपने बच्चे को दूध पिला सकते हैं। कबूतरों को रोजाना लगभग 30 मिलीलीटर पानी की जरूरत होती है। वे ज्यादातर मुक्त पानी पर भरोसा करते हैं, लेकिन वे पानी प्राप्त करने के लिए बर्फ का भी उपयोग कर सकते हैं। कबूतर पंछियों में इंसानों को पहचान सकते हैं और इन्हें लंबे समय तक इंसानी चेहरे याद रहते हैं। यहाँ तक कि ये तस्वीरों को भी पहचान सकते हैं। एक अध्ययन में ये पाया गया कि कबूतरों को वर्णमाला के प्रत्येक अक्षर को पहचानना सिखाया जा सकता है और वे कठिन से कठिन अक्षरों को भी पहचान सकते हैं। इन्हें गणित भी सिखाया जा सकता है। ये अंकों की पहचान कर सकते हैं, वस्तुओं के बीच संख्यात्मक अंतर बता सकते हैं, चीजों को क्रम में जमा सकते हैं। इनकी गणितीय क्षमता किसी बंदर से कम नहीं होती। कबूतर अत्यधिक मिलनसार पंछी होते हैं। उन्हें अक्सर 20 से 25 पंछियों के झुंड में देखा जा सकता है। पहले और दूसरे विश्व युद्ध के दौरान कबूतरों को संदेशवाहक के रूप में इस्तेमाल किया गया था। उन्होंने दुश्मन के हमले की जानकारी पहुंचाकर कई लोगों की जान बचाई थी। किसी जमाने में कबूतरों का उपयोग एरियल फोटोग्राफी में भी किया जाता था। कबूतरों की आबादी में आमतौर पर पुरुषों और महिलाओं की संख्या समान होती है। जब आबादी अचानक कम हो जाती है तो कबूतर जल्द ही बच्चे पैदा करना शुरू कर देते हैं और अपनी संख्या को बराबर कर लेते हैं। वैसे तो कबूतर कहीं भी रह सकते हैं जहां इन्हें पर्याप्त भोजन और पानी मिल जाए, लेकिन यह देखा गया है कि ये हम इंसानों पर अधिक निर्भर होते हैं। ये अपना घोंसला इंसानी इलाकों में बनाना पसंद करते हैं। तो मैंने आपको